है मेनू, इसको बोलते हैं वेंटिलेटर बोलते हैं। वेंटिलेटर है, इसमें क्या 2 पार्ट है। वेंटिलेटर बेसिकली ये है। हाँ जी। वेंटिलेटर तुम्हारा कंप्रेसर बेस्ड वेंटिलेटर है। जो इसका कंप्रेसर पार्ट है, इसका काम क्या होता है, यहाँ एयर जनरेट करना। अच्छा एयर जनरेट करना, एयर जनरेट कर करके हमारा वेंटिलेटर में आता है। अच्छा जी। वेंटिलेटर में वेंटिलेटर जनरली चलाने के लिए 2 चीज़ का ज़रूरत होता है। क्या क्या सर? एयर होता है और ऑक्सीजन होता है। अच्छा ऑक्सीजन वाइट कलर का जो पाइप से कनेक्ट होगा वो हम मतलब इससे हम समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन वाला है। हाँ जी सर। और एयर वाला जो है ब्लैक कलर का ट्यूबिंग होता है। तो इसका वर्किंग क्या है सर? वर्किंग से पहले हम ये बताते हैं कि इसमें एसेसरीज क्या क्या है। एसेसरीज इसमें इसको जो बोलते हैं सर्किट बोलते हैं। अच्छा सर्किट है ड्यूअल लिंक सर्किट है। और ये हमारा हो गया प्रॉक्सिमल सेंसर है। हाँ जी। ये प्रॉक्सिमल सेंसर है और ये